तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल यार साहब। तो गाइस, जो टाइपिंग टेस्ट 817 जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आजकल चले हुए हैं, उसके जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए एक बैड न्यूज़ है, एक दुखद समाचार है कि ऑनरेबल हाई कोर्ट के द्वारा जो टाइपिंग टेस्ट है उसके ऊपर रोक लगा दी गई है। तो आप देख सकते हैं कि ये 26/8 की एक नोटिफिकेशन इशू की गई है बोर्ड के द्वारा, ऑफिशियल साइट पे ये अवेलेबल है। इसमें ये दिया गया है कि ऑनरेबल हाई कोर्ट में जो सी डब्ल्यू पी होती है आपकी सिविल रिट पिटिशंस, जो कि इतनी सारी है इसके बेस पे क्या किया है हाई कोर्ट ने, जो है जो टाइपिंग प्रोसेस जो 817 का चला हुआ है, तो इसके ऊपर क्या किया है, रोक लगा दी है। तो बोर्ड ने क्या किया कि जो 817 की जो टाइपिंग टेस्ट चला हुआ है वो 27 से लेकर 5 अगस्त जो भी टाइपिंग टेस्ट थे उनको जो है पोस्टपोन कर दिया टिल फर्दर ऑर्डर। मतलब अभी तक कोई पता नहीं है कि आगे 5 तारीख के बाद क्या होगा। तो ये तो जब कोर्ट में जब ये केस इसकी हियरिंग होगी तो तब पता लगेगा। पर फिलहाल अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है कि ये जो पटिशन्स वगैरह ये है, ये CWP नंबर्स वगैरह जो इतने सारे हैं, ये क्या है, इनके पीछे क्या रीजंस है, ये सब कोई ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अभी नहीं है। बट ये बहुत ही एक सैड न्यूज़ है कि जो ये टाइपिंग टेस्ट जो है वो फर्दर जो ऑर्डर के लिए पोस्टपोन कर दिए गए हैं। बट अगर आपकी टाइपिंग नहीं है तो आप अपनी टाइपिंग कंटिन्यू रखिए, अपनी प्रैक्टिस कंटिन्यू रखिए, क्योंकि इतने सारे कैंडिडेट्स हैं, लगभग 20,000 के आसपास कैंडिडेट्स ये जो पोस्ट कोड है इस पर डिपेंडेंट है। और 20,000 कैंडिडेट्स अभी जो है टाइपिंग टेस्ट में अपीयर हो रहे हैं। तो आप होप मत छोड़िए। अगर आपकी टाइपिंग टेस्ट अभी तक नहीं हुआ है तो आप अपना टाइपिंग टेस्ट जारी रखिए। अगर फर्दर हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो हम अपनी इन्फॉर्मेशन ज़रूर अपने चैनल के माध्यम से आप तक ज़रूर शेयर करेंगे। तो फिलहाल ये बहुत ही एक दुखद न्यूज़ है कि इस पे भी अब स्टे ऑर्डर लग गया है। इस पे ये पोस्टपोन कर दिया है बोर्ड ने टाइपिंग टेस्ट 27 टू 5 सितंबर तक जो भी टाइपिंग टेस्ट होने थे।